एक छोटा बंदर जंगल में रहता था। वह बहुत शरारती था लेकिन दिल का साफ था। एक दिन उसे नदी किनारे एक घायल चिड़िया मिली। बंदर ने उसकी मदद की, पत्तों से घोंसला बनाया और उसे फल खिलाए। धीरे धीरे चिड़िया ठीक हो गई और उड़ने लगी। बंदर खुश होकर ताली बजाने लगा। जंगल के सभी जानवरों ने उसकी दया और मदद देखकर उसे अपना सच्चा दोस्त माना।